दोस्तों व्हाट्सएप के ऊपर न जाने अननोन पर्सन के नंबर से आपको कितने सारे मैसेजेस आते होंगे और जिसको आप जानते भी नहीं होंगे वो भी आपको बोल रहा होता कि आपका लकी ड्रॉ निकल चुका है, आपको कौन बनेगा करोड़पति में सिलेक्शन हो चुका है, आप इस लिंक पर क्लिक कीजिए, आपको 10 करोड़ रुपए मिल जाएगा, आपको 50 लाख रुपए मिल जाएंगे। हट। तो इस तरह के स्कैम स्पैम वाले मैसेजेस को टैकल करने के लिए व्हाट्सएप अब काम कर रहा है यूजर नेम पिन पासवर्ड के ऊपर। मतलब अगर आपने व्हाट्सएप के ऊपर अपना यूजर नेम सेट कर रखा है और वो आप किसी को शेयर कर देते हो और उसके साथ आपने पिन भी इनेबल कर रखा है, तो होगा क्या कि अगर कोई भी आपको यूजर नेम से व्हाट्सएप के ऊपर मैसेजेस करता है तो उसको बाद में पिन का भी पासवर्ड डालना पड़ेगा। मतलब व्हाट्सएप आपको ये बोलेगा कि जिस भी यूजर को आप टेक्स्ट कर रहे हो उससे पहले पिन डालो और उससे फोन करके पूछो कि पिन क्या है, तब जाकर आप उसको मैसेजेस भेज पाओगे अगर उसने पिन इनेबल कर रखा है। तो ये वाला फीचर आपकी प्राइवेसी को और भी ज़्यादा एनहेंस कर सकता है और ये उन लोगों के लिए अच्छा हो सकता है जो कि अपने कॉन्टैक्ट नंबर को शेयर वगैरह नहीं करना चाहते, वो इक्का दुक्का रखना चाहते हैं। फिलहाल के लिए अभी इसके ऊपर टेस्टिंग चल रही है और देखते हैं ये कब तक आ पाता है, आ भी पाता है या नहीं आ पाता। दोस्तों अगर आप आईफोन यूज़र हो तो आपके लिए छोटी सी चिंता की बात हो सकती है, हालांकि इतनी बड़ी भी मेजर बात नहीं है, लेकिन आपका आईफोन क्रैश हो सकता है अगर आप इस तरह के साइन वगैरह टाइप करते हो अपने कीबोर्ड के ऊपर, जिसके बाद में आपका आईफोन क्रैश होकर के लॉक स्क्रीन पर पहुंचा देगा। अब आप बोलोगे कि इस तरह का टाइप ही कौन करता है, लेकिन बाई चांस फिर भी अगर कोई इस सिंबल को गलती से टाइप कर देता है अपने कीबोर्ड के ऊपर तो उसका आईफोन या तो क्रैश हो जाएगा या रीबूट हो जाएगा या फिर फ्रीज हो जाएगा। वैसे इस तरह का ये बग है, ये एप्पल वालों को भी नहीं पता था आज तक कि इस तरह का बग है आईफोन के अंदर, और आई एम श्योर आपको भी नहीं पता था, हमें भी नहीं पता था। खैर मेरे पास तो आईफोन है ही नहीं, लेकिन जिन लोगों को इस प्रॉब्लम के बारे में पता चला उन्होंने ये मुद्दा उठाया, फिर बाद में एप्पल को जाके ये बात पता चली कि ऐसा भी कोई इश्यू है। खैर ये वाला बग तो ये फिक्स कर ही देंगे, लेकिन आपको भी ये बात पता होनी चाहिए कि ऐसा भी कोई बग है आईफोन के अंदर। दोस्तों अगली खबर है गूगल की तरफ से कि गूगल ने एक ऐसा एआई को बिल्ड करा है जो कि आपकी खांसने की आवाज से ये पता लगा सकता है कि आपको किस तरह की कफिंग हो रही है। मतलब आपको नॉर्मल खांसी हो रही है या फिर आपको टीबी की वजह से खांसी हो रही है, कोई भी डिसीज की वजह से अगर आपको खांसी हो रही है तो वो उसको डिटेक्ट कर सकता है। और इसको इस तरह से ट्रेन किया गया है कि इसको 100 मिलियन से भी ज्यादा कफिंग साउंड को सुनाया गया है, जिसमें कि ये एआई ये पता लगा सकता है कि उसको किस तरह की डिजीज है, या फिर इसको ट्यूबरकुलोसिस है या फिर इसको क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज है जिसको सीओपीडी भी कहा जाता है। तो इस तरह की ये कफिंग डिजीज को डिटेक्ट कर लेता है और इस एआई का नाम है हेयर, यानी कि हेल्थ एक्यूस्टिक रिप्रेजेंटेशन। और इसी के साथ साथ एक और भी इंडियन बेस्ड कंपनी है जिसका नाम है रेस्परी हेल्थ केयर कंपनी, जिसको कहा जाता है स्वास्थ्य। ये कंपनी एआई की मदद से टीबी की बीमारी को डिटेक्ट कर सकती है, वो भी अपने अर्ली स्टेज में। और ये कंपनी गूगल के एआई मॉडल के साथ में इंटीग्रेट होना चाहती है ताकि वो भी अपने एडवांस लेवल तक जा सके। दोस्तों पहले के वक्त में आईफोन के लिए लोग अपने किडनी बेच दिया करते थे, लेकिन आज के वक्त में लोग अपने माँ के आंसू बेच देते हैं, माँ बापों का पूरा जमा पूंजी का पैसा खर्च कर देते हैं और अपना घर गिरवी रख देते हैं। दरअसल आपने इस वीडियो को देखा होगा जो कि काफी वायरल हो चुकी है इस वक्त में, जहां पर बहुत ही बुरा भला इस लड़के को कहा जा रहा है, जो कि बिल्कुल सही है, क्योंकि इसकी माँ एक मंदिर के आगे फूल बेचा करती है और उससे उसने इतनी ज्यादा जिद की कि मुझे आईफोन चाहिए, आईफोन दिलाओ, और इसने खाना तक भी नहीं खाया। मतलब इसने खाना खाना छोड़ दिया था पूरे 3 दिन तक, वो भी केवल आईफोन खरीदने की जिद में। और फिर इसकी माँ किसी भी तरह से राजी हो जाती कि चल तू आईफोन अब ले ही ले, और किसी भी तरह से पैसे उधर उधर से जुटा कर जोड़ कर इसको आईफोन दिला रही है। इस लड़के के चेहरे पर खुशी है, लेकिन उसके माँ के चेहरे पर खुशी नहीं है, क्योंकि उसको पता है कि उसने किधर उधर से जोड़कर इस पैसों को और पता नहीं कहां से उधारी मांग कर इसको आईफोन दिला रही है। क्योंकि फोन तो आप 15-20 हजार का भी ले सकते थे, लेकिन इसने लिया 70-80 हजार रुपए का आईफोन, जो कि इसकी माँ को दुख दे रहा है, क्योंकि उसको पता है कि ये पैसा आगे जाकर कोई भी ऐसा काम आ सकता था। लेकिन ठीक है, आजकल लोगों की खुशी उसके आईफोन को लेकर आ जाते, चाहे उसकी कीमत जो है उसकी माँ का दुख ही क्यों ना हो। लेकिन शो ऑफ भी तो करना कि मेरे पास में आईफोन आ रखा है। अरे है क्या आईफोन में? अब आप बोलोगे कि प्राइवेसी अच्छी है उसकी, स्लो नहीं होता है फोन। ऐसा नहीं कि स्लो नहीं होता फोन, आईफोन भी बल्कि स्लो कर देता है दूसरे वाले ओल्ड आईफोन को, और आपको हर एक नए फीचर के नाम पर आपको लूटता है। खैर ये तो एक अलग मुद्दा हो गया, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे बच्चों के एक अच्छी मार से ही
ही ठीक किया जा सकता है, जो कि 19s के पेरेंट्स किया करते थे। मतलब कि अगर आपने जिद की तो आपकी जिद वहीं की वहीं धरी की धरी रह जाती थी और भूख हड़ताल तो एक अच्छी मार से ही पूरी की पूरी साफ हो जाया करती थी। मतलब भाई अगर आपने एक टाइम खाना नहीं खाया तो पापा के आने का वेट होता था कि रुक अभी पापा आने वाले हैं, और पापा ने जैसी एंट्री करी है नहीं तुरंत ही पसीने छूट गए और 2 थप्पड़ पड़े नहीं आपने पूरा ही खाना शुरू कर दिया। और अगर आंसू निकले तो वो आपके आंसू एक ही थप्पड़ के अंदर वापस अंदर हो जाते थे कि अब रोएगा रोएगा ले एक और थप्पड़। तो इस तरह से आंसू भी रुक जाते थे और पूरा का पूरा मसला एक ही बारे में सॉल्व हो जाता था, वो भी आपकी एक अच्छी पिटाई से। और अब इस पिटाई के साथ मतलब कि इस टेक वीडियो के साथ अब मैं ये वीडियो समाप्त करता हूँ और मैं ये प्लान कर रहा हूँ कि आपको हर टेक वीडियो में कुछ ना कुछ ऐसे जनरल अपडेट वगैरह देता रहूँ। इस जनरल अपडेट के साथ हमें ये सीख मिलती है कि हमें कोई भी ऐसे पैसे वगैरह ऐसे फालतू के खर्च वगैरह नहीं करना चाहिए। अगर जरूरत है तो देख दुख के खर्च करना चाहिए। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए और मैं मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।